हम लोग इस बबल रैप का उपयोग पैकिंग करने के लिए करते हैं। दरअसल इसे 1957 में 3 टेक्सचर वॉलपेपर के यूज में लेने के लिए बनाया गया था। उनका ये आइडिया था कि लोग इन्हें अपनी दीवारों पर लगाएंगे जिनकी उनकी दीवारें अट्रैक्टिव दिखेंगे, पर इनका ये प्रोडक्ट मार्केट में आने से पहले ही फेल्ड हो गया। तो फिर एंट्री होती है IBM की, जो कंप्यूटर बनाने वाली कंपनी है। तो इन्हें चाहिए थी अपने कंप्यूटर को शिप करने के लिए एक बढ़िया पैकेजिंग मटेरियल। तो इन्होंने क्या किया, जो इन फेल्ड वॉलपेपर है इनका उपयोग अपने पैकेजिंग करने के लिए किया, जिससे इनके प्रोडक्ट सेफ रहे। फिर यहीं से सभी लोग इनका यूज करने लगे। फिर यहीं से इनकी डिमांड इतनी ज्यादा बढ़ी कि 1960 में जाकर इन दोनों इंजीनियरों ने एक सील्ड एयर नाम की मल्टी बिलियनर कंपनी खड़ी कर दी। अगर आपका आइडिया एक काम नहीं करता तो उसका यूज केस कर लेता, आपका आइडिया नहीं। फॉलो एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाना।